Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare,
Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, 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 Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, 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 Hare Hare. Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. आपसे भी कोई इच्छा आएगी, हम माला जब करेंगे देखो हम दो तरह से माला देते हैं। जो व्यक्ति संपूर्ण रूप में मांस मछली छोड़ दे, कोई नशीली वस्तु नहीं ले, प्याज लहसुन तक भी नहीं ले, फिर तो हम उनको तुलसी माला देते हैं, गले में भी तुलसी की कटिंग देते हैं। लेकिन जो बोलेगा नहीं, हम धीरे धीरे छोड़ेंगे, लेकिन उनके लिए हम फिर नीम की माला देते हैं। और ये नीम की माला लेकर के हरिनाम करते रहो,
छलते करते जब सब चीज छूट जाएगी फिर हम उनको प्योर तुलसी की माला देते करने के लिए। जिनकी इच्छा होगी हम गले में तुलसी कंठी, फालतू नहीं हम पालतू बनेंगे, फालतू नहीं हम पालतू बनेंगे, फिर आपको ये प्याज लहसुन आपको छोड़ना पड़ेगा। ठीक है, जो प्याज लहसुन है ये प्याज गैया की मांस से श्रेष्ठ हुई और लहसुन गैया की हड्डी से बना है, इसलिए नवरात्रि में इस चीजों को ही नहीं खाते है। इसलिए अगर जो प्याज लहसुन छोड़ोगे मैं आपको तुलसी माला दूंगा गले में पहनने के लिए, अगर जो बोले धीरे धीरे छोड़ेंगे फिर आप लोग नीम की माला लेना और उसमें हरिनाम करते रहना, जब अच्छे तरह से बढ़िया बन जाओगे फिर तुलसी माला लेना। लेकिन सबके सब एक एक माला जरूर लेना, ठीक है ना, सबके सब एक एक माला लेकर के भजन करना। जिसकी इच्छा होगी हम आज से माला जप करेंगे, बोलिए आर्जो, हाँ जिसकी इच्छा होगी आज से हम माला जप करना चाहते हैं कथा के बाद में आप लोग मेरे से एक एक नीम की माला ले लेना। ये माला को लेकर के आप भी हरिनाम करो और बच्चों को भी भगवान का नाम जप कराओ। देखना जो बच्चा पढ़ाई में सही नहीं उसको एक एक माला जप कराओगे ना, देखना एकदम क्लास में फर्स्ट आएगा, क्योंकि बुद्धि देने वाले ठाकुर है, ठाकुर ही बुद्धि देने वाले। इसलिए खुद करो, परिवार को ठाकुर का नाम कराओ। जिस परिवार में भगवान की भक्ति भजन करे वो घर नहीं वही घर ही भगवान की धाम वृंदावन बन जाता है। ठीक है, बोले श्री गिरिराज महाराज की जय। देखो जो कल है कथा की विश्राम है, कथा कभी समाप्त नहीं होता है, हरी अनंत हरी कथा कथा कभी विश्राम। और मेरे को इतने कथा भागवत की याद है ना, अगर सवेरे 4 घंटा शाम को 4 घंटा होना तब किसी तरह से कथा विश्राम होगा, मेरे को इतने कथा पता है। लेकिन आप लोग आते हो लेट में, फिर 6 बजे के अंदर में समाप्त करना, फिर आरती होगी है, भगवान की कथा अनंत है। इसलिए कल जो कथा हम सुनेंगे लास्ट में आपको एक सुंदर कथा सुनाऊंगा। वो जो कथा है जो लोग आधा सुने सुन नहीं पाए लास्ट में आए वो कथा है, उसका नाम बृहद भागवत अमृत। मतलब है जब से सुखदेव गोस्वामी परिचित कथा सुना रहे थे उनकी माँ भी वहीं पर बैठकर कथा सुन रही थी। एक बेटा शरीर से तथ्यों का दंशन करेगा, बड़ी दुखी होकर बैठी हुई थी। जब कथा विश्राम हो गई ये मैया उतरा, परिचित महाराज की माँ उतरा, बोले बेटा ये सुखदेव गोस्वामी 7 दिन तक क्या सुनाए, मैं स्त्री जाती मेरे पहले तो कुछ बढ़ाई मेरे लायक कुछ बात बता दे, कम से कम मेरे समझ में आ जाए वो क्या बोलना चाहते थे। तब उन्हें थोड़ी समय में एक सुंदर कथा सुनाई जिसका नाम बृहद भागवत अमृत, जिसको श्री सनातन गोस्वामी लिखे। अगर वो कथा को कोई सुने ना ये पूरी कथा सुनने का फल मिलेगा। इसलिए कल जो कथा है सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण, कल जो कथा सुन लेगा उसको 7 दिन कथा सुनने की फल मिलेगा। इसलिए कल कोशिश करना थोड़ी टाइम से आ जाने के लिए, और हम भी कोशिश करेंगे टाइम से कथा को विश्राम देने के लिए, क्योंकि कल हमको फिर कार्य है, कथा समाप्त हो जाएगी ना फिर हम लोग जा करके पहले परसों से फिर हमारी कथा और कहीं दिल्ली में। और कल है कथा में श्री रुक्मिणी के विवाह है, इसलिए जैसे विवाह में सरधज करके जाते हैं ना एकदम लाल रंग के कपड़ा पहन करके बढ़िया, जैसे शादी में ऐसे नहीं जैसे जैसे कपड़ा नहीं शादी में जैसे सरधज कर जाते हो। कल शादी किसकी है, बाकी बिहारी जी, किसकी शादी है, शादी में कैसे कपड़ा पहन कर जाते हो, चमक धमक है ना, सबके सब चमक धमक कपड़ा पहन कर जाना। कल ठाकुर की शादी होगी और सुदामा की कथा, भगवान की रासलीला की कथा होगी कल। और जो लोग अगर रुकुणी विवाह है ना कोई साथ उसमें कोई साड़ी देते हैं, अगर आप लोग कोई अच्छी साड़ी लाओगे फिर हम वृंदावन में श्री राधा रानी को साड़ी पहनाएंगे। अगर रुकुणी विवाह में अगर कोई साड़ी देना चाहते हो हम साड़ी ला सकते हो, जैसे सुदामा चरित्र में जैसे चावल लाते हैं, अगर आप चावल लाओगे कथा को बाद में यहाँ सब थोड़े थोड़े चावल आपको दे दूंगा, क्योंकि वो चावलों को मंदिर में रखो फिर घर में माँ लक्ष्मी जाती नहीं, घर में माँ लक्ष्मी घर में टिकी रहती है, इसलिए घर से थोड़ा सा चावल लेकर के आना
और कथा के बाद में थोड़े थोड़े चावल आपको यहाँ से मिलते हैं, तो चावल को कपड़े में बांध करके ठाकुर जी के घर में रखना, ठीक है? बोलो आइए, थोड़ा तुलसी की कथी तिलक वार जो है, बोलो हरे कृष्णा। सब लोग विश्राम अवस्था में सावधान होकर के बैठ जाइए। श्री गुरुभ्यो नमः, संचिन्तयत् भगवत् शरणारविन्दम्, वज्रांकुशध्वज सरोरुहलाञ्छनाट्यम्, उत्तुंग रक्त विलसत् नख चक्रवाला, ज्योत्स्नाभिरामहदभिर्हृदयान्तकार। हरे कृष्णा। भक्तवांछा कल्पतरु, प्रिय प्रिय श्री प्रिया और प्रीतम श्री राधा कृष्ण की महती कृपा से हम लोग मानव जीवन का उत्कृष्ट उत्कृष्ट फल सत्संग आज श्री गुरु महाराज जी के श्री मुख से श्रवण करने श्री महाराज जी के श्री मुख से श्रवण करने का सत सौभाग्य प्राप्त कर रहे हैं। मैं सबसे पहले अपने पूज्य पाद श्री गुरुदेव के चरणारविंदों में प्रणिपात करता हूँ, तत्पश्चात परम गुरुदेव के चरणारविंदों में प्रणिपात करता हूँ, श्री स्वामी महाराज जी के चरणों में प्रणिपात करता हूँ, यहाँ पर उपस्थित वैष्णव समस्त वैष्णव विद्युत वरिण्य जनों के चरणों में प्रणाम करता हूँ। हरे कृष्णा। अभी गुरुदेव ने माला, कंठी माला और तिलक का आप लोगों को थोड़ा सा बताया है, तो इनका आदेश हुआ है कि मैं उस पर थोड़ा और आप प्रकाश डालूंगा। पहले हम लोग वेद से समझते हैं। देखो सामवेद की ऋचा है, अन्नाहम अन्नादस्त्वम्, मुक्तात्मा जीव जब ब्रह्म के पास श्री कृष्ण के पास पहुंचता है तो भगवान कौन है? भगवान अन्नाद है और हम कौन है? हम अन्न है, भगवान के आरोगने योग्य हैं। लेकिन भगवान को भोग कब लगाया जाता है? जब उसके अंदर तुलसी दल हो, है ना? तो यदि हमारे कंठ में तुलसी दल होगा तभी तो हम भगवान के आरोगने के योग्य होंगे। अतः एक तुलसी की कंठी धारण करना आवश्यक है। ये वेद से हो गया। अब पुराण से आ जाइए, पहले पद्म पुराण से आ जाइए। पद्म पुराण में लिखा है जिसके गले में तुलसी नहीं है ना, यत कंठे तुलसी नास्ति तेनराह मूढ़ मानसाह, श्रोति निष्काम सनम चन्नम जलम च मदिरासनम। जिसके जिसके गले में तुलसी नहीं है ना वह मूढ़ मनुष्य है, उसके द्वारा छुआ हुआ जल मदिरा के तुल्य है और उसके द्वारा छुआ हुआ अन्न स्वान निष्ठा के समान है। आज की भाषा में बोले तो कुत्ते की पॉटी के समान है। देखो यदि गले में तुलसी है और हम लोग भोजन करते हैं तो सिकते सिकते तो लबने पांच महीने फलम होने। अरे सामने बैठे पांच बता दे माता जी, एक बार थोड़ा शांत होकर के बैठ जाओ, एक बार देखो। सॉरी सॉरी। जिसके गले में तुलसी है तो सिकते सिकते तो लबने बाज महीने फलम होने। पुराण कहता है जैसे ही हमने मुख में ग्रास डाला और ग्रास डालने के बाद अन्न का जब कोर डाला मुख में और जब वो हमारे मुख से कंठ की तरफ जाता है और कंठ में तुलसी प्रस्तुत है तो जैसे ही वो अन्न हमारे गले में आता है तो तुलसी का स्पर्श पा करके जैसे ही वो अन्न हमारे उदर में प्रस्तुत होता है तो एक एक अन्न के कण कण पर सौ सौ अश्वमेध यज्ञ को तुलसी दे देती है। ये है तुलसी जी की महिमा। और देखिए जब हम लोग नहाते हैं स्नान करते हैं तो हमारे गले में तुलसी है, तो तुलसी जब कंठ में है तो हम लोग जब जल डालते हैं स्नान काले तो यस्यान्ने दृश्यते तुलसी शुभा सर्वतीर्थेषु स्नानं भवनिधि तेन न संशय। स्नान के समय यदि गले में तुलसी है और हमने ऊपर से जल डाला है तो जल गिरता है, गिरने के बाद तुलसी जी को स्पर्श करता है, फिर पूरे शरीर में जाकर के वो जल पड़ता है तो भारतवर्ष की प्रत्येक पवित्र नदियों में स्नान करने का फल प्राप्त हो जाता है। यह है तुलसी जी की महिमा। और तिलक की महिमा देखो, जो हम लोग वैष्णव तिलक लगाते हैं उसका नाम है ऊर्ध्वपुंड। ऊर्ध्वपुंड मतलब जो नीचे से ऊपर हो। ऊर्ध्वं नयति यत् पुण्ड्रं प्राणिनं
पापकारिणम तस्याखम उर्दु कुंडेति तस्मात् तद्धारे भजा। पापों से पापी मनुष्य के यदि मस्तक पर उर्दु कुंड है तो भगवान का वचन है कि वह नित्य धाम को प्राप्त होगा। हम लोग देखते हैं कि न्यूज मिलती है, हम लोगों को खबरें मिलती हैं कि कोई आदमी चलते चलते लुढ़क गया, चलते चलते रोड पे चल रहा है, एकदम से उसको हार्ट अटैक हुआ, वो चला गया। अब वो चला गया तो पता नहीं कौन सी गति हो उसकी, गति का तो नहीं जाने, गति जाने कृष्ण मुरारी, गति तो उसकी केवल श्री भगवान ही जानते हैं। लेकिन गले में यदि मस्तक पर उर्ध कुंड है, उर्ध कुंडो धर्योर मर्त्योर स्मृयते यत्र कुत्रचित् स्वपाको अपि विमानस्त्वं मम लोके महीयते। यदि उसके मस्तक पर उर्ध कुंड है तो भगवान का वचन है कि उसके गले में, उसके मस्तक पर उर्ध कुंड है, यदि किसी भी प्रकार से उसकी अचानक से मृत्यु हो जाती है या कहीं भी उसकी मृत्यु हो जाती है तो भगवान का वचन है मम लोके महीयते, वो मेरे नित्य धाम को जाएगा। ये है तिलक की महिमा, ये है कंठी की महिमा। सब ते बड़ी तिलक अरुमाला, सब ते बड़ी तिलक अरुमाला, सदा सहाय रहे गोपाला, दूब साटी जो संत ही मारे, ताको चक्र सुदर्शन जारे, ताको चक्र सुदर्शन जा रहे। मस्तक पर तिलक है, गले में कंठी है, तो जैसे एक नई नई दुल्हन है वो बाहर जाती है और बाहर जाने के बाद यदि वो चले और जैसे यदि कोई कामी पुरुष सामने उसको मिल जावे जो बड़े ही वासना युक्त हो, तो जैसे ही वो बाहर निकलती है और सामने उस व्यक्ति की दृष्टि उस पर जाती है, लेकिन वह उसके उसके मस्तक पर यदि मस्तक पर बिंदी आपूरित है, गले में मंगलसूत्र है और मांग में सिंदूर है, तो वह कामी समझ जाता है कि हाँ यह किसी की परिणीता है, इसका पाणि ग्रहण हो चुका है, इसका पाणि ग्रहण पहले किसी अन्य पुरुष के साथ हो चुका है, तो वह उस पर दृष्टिपात नहीं करता। ऐसे ही जब भगवान का भक्त रास्ते में कोई भगवान का भक्त संसार के रास्तों पर चलता है, उसके गले में तुलसी है, मस्तक पर उर्द कुंड है और भगवान का नाम करते हुए चलता है, तो सामने खड़ी हुई माया वासना इत्यादि समस्त अपवित्र जो चिन्ह है वो एक बार देख करके सावधान हो जाता है कि अब इस पर नजर डालने की जरूरत नहीं है, क्योंकि श्री गोविंद का है। भगवान का दिव्य प्रभाव, भगवान के दिव्य चिन्ह को धारण करने से श्री भगवान साक्षात कृपा करते हैं, भगवान सदैव कृपा करते हैं। मस्तक पर तिलक, किसी के मस्तक पर तिलक नहीं होता, देखो कितना खराब लगता है उसका मस्तक। भगवान के भी मस्तक पर सदा तिलक सुशोभित होता है। भागवत जी का स्वरूप क्या है? एक जो दशम स्कंद है वो भगवान का मुखचंद्र है, और जो ग्यारहवां स्कंद है वो ललाट पट्टकम, एकादशम यस्य ललाट पट्टकम, जिस पर उर्द कुंड सुशोभित हुआ है, दिव्य अलकावल उस पर प्रस्तुत है, ऐसे दिव्य श्री भगवान के भी मस्तक पर तिलक सुशोभित है। इससे पता चलता है कि हम भगवान के ही बच्चे हैं, हम श्री भगवान के ही हैं। अतः एव इतनी सारी महिमा है तुलसी और कंठी की। आज पतंजलि योगपीठ में बाबा रामदेव प्रवचन कर रहे थे, उन्होंने कहा जैसे हम लोग सुनते हैं ना कि आज रात को इतने बजे से लेकर के इतने बजे तक हम लोग बंद कर ले अपना फोन, क्यों? क्योंकि बहुत सारी नेगेटिव वाइब्रेशंस हैं, उसके अंदर बहुत सारी वाइब्रेशंस निकलेंगी जो कि हमारी बॉडी के लिए इफेक्टिव हैं। लेकिन अभी सर्वे हुआ है कि यदि तुलसी का दल, यदि तुलसी के पत्र, चाहे दो पत्र या तीन पत्र, जितने भी पत्र आप रखें, वो पीछे मोबाइल के कवर के पीछे लगा ले, ये जैसे मैंने अभी ये मैंने लगा रखा है, पर दिखाना दीदी सबको, ये पीछे लगा रखा है ना तुलसी पत्र, ऐसे यदि इस पर लगा ले तो पक्की बात है वो नेगेटिव वाइब्रेशन आपको हार्म नहीं करेंगे। ये है तुलसी का कमाल, ये तुलसी है, ये कल्याणी है। कच्चित तुलसी कल्याणी, गोविंद चरण प्रिय
उसकी विशेष महत्व है। अगर जिनकी इच्छा होगी लेकिन जो प्याज लहसुन छोड़ दोगे मांस मछली नहीं खाओगे फिर तो गले में कंटी पहन सकते हो। ऐसे नहीं मांस मछली खा रहे हो प्याज लहसुन खाओगे बोले कंटी पहन ले, नहीं पाप है। इसलिए इसके लिए प्याज लहसुन त्याग देना पड़ेगा। ये जो प्याज है ये गैया का मांस से सृष्टि हुई है, लहसुन गैया की हड्डी से बनी हुई है। हाँ देखो आपको एक छोटी स्टोरी सुनाता हूँ। ये प्याज लहसुन क्यों नहीं खाते हैं? आप लोग नवरात्रि रखते हो? यहाँ पर कौन कौन नवरात्रि रखे हो? आप देखना 9 दिन तक कोई प्याज लहसुन खाते हो क्या? बोले क्यों? ये माता जी को पसंद नहीं, तभी तो नहीं खाते हो। किंतु माँ को क्यों पसंद नहीं? देखो इसका स्टोरी सुनो। पहले पहले ऋषि लोग आश्रम में गैया पालते थे, वो माता है, इसलिए गैया को मरने नहीं देते थे। अगर कोई गैया बूढ़ी हो जाती थी यज्ञ करते थे, सब लोग इकट्ठे होकर के गैया को उसमें बलिदान देते थे। लेकिन ये ऋषि जब 2 बार मंत्र पढ़ते थे गैया फिर जवानी बनकर के निकलती थी। कोई गैया बूढ़ी हो गई, एक यज्ञ की अनुष्ठान की, गैया को बलिदान दी, सबका हाथ में मांस दे दिया, सबके सब आहुति देना। अभी हर तरह के व्यक्ति होते हैं, किसी ने मांस देख करके उसकी खाने की इच्छा हुई, बोले सबके सामने कैसे खाए, उसको मैं छुपा देता हूँ। उसने रात में छुपा दी, सब लोगों ने आहुति डाले, इसी मंत्र पढ़े, मंत्र पढ़ते ही फिर गैया जवानी बनकर के प्रकट हुई। लेकिन जिस अंग का मांस उन्होंने छुपाया था वहां घाव बना हुआ, वो भरा ही नहीं, क्योंकि मांस आहुति में डाले ही नहीं। ऋषि मन ध्यान लगाए, ऐसे कैसे हो गया? देखा किसी ने मांस खाने के लिए छुपाया, ऋषि अभिशाप देती, अरे जहां पर ये मांस उगाड़ दिया, जैसे मांस लाल लाल रंग के वहां पर प्याज भी लाल लाल रंग के होगा। जैसे मांस सड़ जाने पर बदबू आती है, आप कच्चा प्याज खाओ मुंह से इतने बदबू निकलेगा सामने बात नहीं कर सकते खड़े होकर। यहाँ प्याज का तो पता चलेगा प्याज कहीं कट रही है, प्याज का तो आंखों से आंसू आ जाती है, हैं आंसू आ जाती है, उसको छोंक दो देना घर घर में बदबू फैली जाती है। फिर जहाँ पर हड्डी को गाड़ दिया था बोले वहां पर लहसुन की पौधा होगी, जहाँ पर बूंद गिरी बोले वहां पर मसूर डालोगा। इसलिए आप लोग देखना आपकी घर में, हिंदू घर में देखना, आप लोग जो खाते हो एक पीढ़ी पहले आप देख लेना, आपका घर में ये आता नहीं होगा, कोई हिंदू घर में नहीं आता था। फिर लाए कौन ही सब चीजों, तो मुगल लोगों ने लाए और हम खिला खिला कर सब मुगल बना दिए, क्योंकि किसी घर में बनता नहीं था, सब लोग तो प्रभु की भोग लगा कर खाया करते थे, हैं। इसलिए कोशिश करना जैसी ये चीज छूट जाए, और जो चीज ठाकुर को पसंद नहीं तब तो 9 दिन तक नहीं खाते है ना, क्यों नहीं खाते? क्या मैया को नर देने के लिए खुश रहो फिर कहा कर खाना निकल दो? इसलिए जो चीज उनको पसंद नहीं वो चीज हमें भी पसंद नहीं, जो चीज ठाकुर का पसंद है वो चीज हमें पसंद आनी चाहिए, ठीक है। और एक चीज समझो, घर में जो चीज खाओ ठाकुर जी को भोग लगा कर जरूर खाओ। देखो ये गीता का श्लोक है, कृष्ण कहते हैं अर्जुन भूल जानते तो अधम पापा, जो लोग मेरे को भोग नहीं लगाते हैं खुद बनाया और खुद खा लिए कहते हो केवल पाप भोजन करते हैं। लेकिन जो व्यक्ति मेरे को भोग लगा कर खाते हैं कहते वो अमृत भोजन करते हैं। देखो ये श्लोक है, बोले प्रसाद है सर्व दुखानां, जो व्यक्ति मेरे को भोग लगा कर खाएगा उसको घर में कोई दुख कष्ट नहीं आएगा। भगवान खुद कहते हैं सर्व दुखानां हानि रस से उपजाए थे, भगवान की भोग लगा कर खाओ, जैसे खाओगे अपना वैसे होगा, ठाकुर का प्रसाद खाओगे बच्चों का अंदर में शांति सुख आएगी, घर में भी शांति सुख आएगी, ठीक है ना। अब देखो अब लोग ने सुदामा जी का नाम सुने हो? कौन कौन सुदामा जी का नाम सुने हो? हाथ उठा जोर कर, अब सुने हो ये पहले क्यों गरीब बना?
फिर बाद में ये धनी क्यों बना? आप लोगों को देखा होंगे कृष्ण लीला, जब कृष्ण सुदामा जंगल में जा रहे थे, इनकी गुरु माता सुदामा देव चाना दिया था, बोले सुदामा कृष्ण को देख रहे खाई हो, लेकिन उसने क्या किया, बिना दिए छुपा छुपा कर खा लिया, इसलिए उसको गरीब होना पड़ा। फिर धनी का बना, जब फिर प्रभु को दर्शन करने गया, दो मुट्ठी चिड़वा लेकर गए, ठाकुर जी एक मुट्ठी खाए, ठाकुर दो मुट्ठी खाए, जब तीसरी मुट्ठी खाने जा रहे थे रुक्मिणी हाथ पकड़ ले, बोले नहीं, आपने दो मुट्ठी खाया मतलब सारे ऐश्वर्य उसको घर में पहुंच गया, अगर आप तीसरी मुट्ठी खाओगे ना, मैं जो लक्ष्मी घर में दासी बन जाऊंगी। जब सुदामा घर में आया क्या देखा, सोने की महल, पत्नी राज रानी बनकर के बैठी हुई, उसने आरती उतार करने आई तो बोले भैया ये राज रानी मेरे तरफ पे क्यों आ रही है, और पीछे हट रहे थे, सुशीला बोले मेरे को पहचान नहीं रहे हो, बोले तू है कौन, बोले आपकी मैं वही सुशीला हूँ, बोले ये सब क्या है, बोले ठाकुर को दो मिनट चिड़वा खिलाया ना, ठाकुर जी त्रिभुवन का राज्य देखा, हाँ देखिए ये चीज को समझो, जब हम भगवान को भोग लगा कर खाएंगे घर में माँ लक्ष्मी की कृपा होगी, अगर भोग नहीं लगाओगे ना फिर तो दरिद्र बनना पड़ेगा ठाकुर जी, क्योंकि हर चीज पैसा से दर्द करते हैं, हर चीज पैसा लक्ष्मी, लक्ष्मी कृष्ण का नारायण की, जब वो लक्ष्मी ठाकुर को सेवा में लग जाए फिर लक्ष्मी प्रसन्न होती है, अगर ठाकुर को सेवा में नहीं लगेगा ना, भले ही अरब खरब रुपया देकर घर में आ जाएगी, घर में लक्ष्मी ऐसे झगड़ा लगा देगी, ऐसे बीमारी लगा देगी, ऐसे कोर्ट कचहरी लगा देगी, सारे पैसा फेंक जाएगी, क्यों, वो लक्ष्मी भगवान की सेवा में लगी नहीं रहेगी, लक्ष्मी कभी सुख नहीं देगी, ठीक है, कोशिश करना प्याज लहसुन को त्याग देने के लिए, भगवान भोग लगा देता हूँ, बोले श्री गिरिराज महाराज की जय हो। अभी हम गिरिराज की कथा सुन लेते हैं, हाँ कौन कौन गिरिराज गए हो, कौन कौन परिक्रमा लगाए, सबके सब लगाए, कहते जो गिरिराज गोवर्धन हम कल सुन रहे थे ये कोई पहाड़ नहीं, बोले गिरिराज गोवर्धन कौन है, बोले इनके तीन एक समय गोलोक वृंदावन में राधा कृष्ण दोनों बैठे हुए थे, आपस में चर्चा कर रहे थे, ऐसे एक सुंदर स्थान हो जहाँ पर छह ऋतु बहता हुआ हो, हाँ जहाँ पर फल फूल से लदा हुआ हो, पृथ्वी का सबसे सुंदर स्थान, राधा रानी अपना हृदय से गिरिराज को प्रकट करती है, इसलिए बोले प्रकट ही मनसा जात, बोले श्री गिरिराज महाराज की जय, जयकार नहीं दे, जो जितने जोर से गिरिराज की जय देगा ना उसका उतना ही पाप खत्म होगी और घर उतना धन दौलत भरेगी, इसे जोर से बोलो, बोले गिरिराज बाबा की जय, अभी लग रहा है कुछ हो रहा है, इसलिए अभी एक दिन कृष्ण ने राधा रानी से बोले हे राधे ये मरते जगत में मैं जाना चाहता हूँ मेरे साथ में चलो, राधा रानी बोले मैं नहीं जाऊंगी, बोले क्यों, बोले जहाँ पर गिरिराज नहीं यहाँ पर यमुना नहीं जहाँ पर नंदगांव बरसाना नहीं मैं क्यों जाऊंगी, मैं नहीं जाऊंगी, कृष्ण बोले देखो राधे ये गोलोक वृंदावन में जो देख रहे हो संपूर्ण ये गोलोक वृंदावन में मर्त्य जगत में उतार दूंगा, हैं गिरिराज राधा कुंड श्याम कुंड नंदगांव बरसाना सब में मेरे सखा सखी तेरी सखा सखी पिता माता सब चलेंगे, राधा रानी बोले फिर तो मैं चलूंगी, इसका मतलब जो गिरिराज यमुना नदी जब देखते हो ये गोलोक वृंदावन सही वाक्य चाहते हैं इस मर्त्य जगत में प्रकट किया है, इसलिए कहते गिरिराज का स्वरूप क्या है, बोले तीन रूप है, देखो इस कथा सुनो, एक समय ब्रह्मा विष्णु महेश कठोर तपस्या की, भगवान बांके बिहारी राधा रानी को बोले बताओ क्या चाहिए, बोले चरण की सेवा चाहिए, बोले किस रूप में, क्या सखा सखी बन कर, बोले नहीं नहीं, बोले फिर किस रूप में, बोले हे प्रभु अगर आपके ब्रज में हम पहाड़ रूप में जन्म ले ले हमारे ऊपर में अगर लीला करके जीवन धन्य हो जाएगा, तथास्तु बोल दिए, स्वयं शंकर जी ब्रज में नंदीश्वर पर्वत रूप में प्रकट हुए, स्वयं ब्रह्मा जी ब्रह्माचल पर्वत बरसाना रूप में, स्वयं भगवान विष्णु गिरिराज बनकर के प्रकट हुए, ये गिरिराज नहीं है स्वयं श्री भगवान विष्णु, ये एक रूप है, दूसरा रूप क्या है, बोले ये जो गिरिराज गोवर्धन और कोई नहीं ये स्वयं बाकी भी है, एक रूप में पूजा करवाए और दूसरे रूप में उन्होंने पूजा को स्वीकार किया है, ये गिरिराज नहीं है स्वयं श्री कृष्ण, बोले तीसरा रूप क्या है, राधा रानी कहती है हंताय अद्रिय बला हरिदास वर्ज
जब भगवान के सेवक में सबसे बड़ा सेवक श्रीराज गोवर्धन क्यों कृष्ण कहाँ गए अचराए गोवर्धन में पानी कहाँ पीते थे बोले गोवर्धन से जल विहार कहाँ करते थे गोवर्धन में कंदरा कंदरा में कुंजो कुंजो में लीला की कहाँ बोले गोवर्धन में रास कहाँ रचाए बोले गोवर्धन में है मणि वेद कहाँ गोवर्धन में राधा कुंड से हम कुंड बोले गोवर्धन में गैया कहाँ घास खाए बोले गोवर्धन से राधा रानी सुंदर सुंदर फूलों की माला बना करके कहाँ से पढ़े बोले गोवर्धन में फल फूल कहाँ गोवर्धन में इसलिए कृष्ण की हर तरह का सेवा श्री गिरिराज गोवर्धन की श्री राधा रानी कहती है कि गिरिराज कौन है बोले भगवान की सबसे बड़े भगत अगर कोई हो बोले श्री गिरिराज गोवर्धन भगवान की सबसे बड़े भगत है बोले श्री गिरिराज बाबा बोले जो गिरिराज गोवर्धन है भगवान इसकी पूजा क्यों स्थापन किया कारण क्या है बोले एक समय देखो इसके पीछे हमारे गोस्वामी ने चार कारण बताए कृष्ण की गिरिराज पूजा इसको कल सुनेंगे इसलिए आज हम कथा सुनते हैं ये जो गिरिराज गोवर्धन है एक दिन मैया जसोदा रात भर लड्डू कचौड़ी मालपुआ है इमरती रसमलाई चकाचक खाना बना रही थी इतने में कृष्ण गए बोले मैया मैया क्या बात है आज रात भर तो सोई नहीं रात भर इतने मालपुआ पकवान क्यों बना रहे हो क्या कल मेरा जन्म तिथि है बोले नहीं लाला बोले फिर क्या दाऊ भैया की बोले नहीं बोले फिर रात भर क्यों इतना बढ़िया बढ़िया खाना बना दो जब पिता बोले पिताजी के पास में जा पिताजी की कुछ पिता बताएगी कृष्ण जाकर के नंद बाबा की गोद में बैठ गए दाढ़ी पकड़ ली बोले बाबा बाबा ये मैया रात भर ये बढ़िया बढ़िया खाना बना रही क्या कहा बात किया है बोले बेटा हम लोग इंद्र पूजा करते हैं बोले क्यों बोले इंद्र स्वर्ग का राजा है इनकी अधीन में मैं घर था हम लोग सबके सब ग्वाला हमारे मूल जो धन का भी इंद्र का आदेश पर बारिश उपयुक्त समय में होने पर फिर घास उगताए गया घास खाते दूध देते दूध से दही मक्खन जो कुछ मिठाई बिठाई कहाँ से दूध से होता है इसलिए हम लोग श्री तो जब से होश आया तब से गिरिराज श्री इंद्र पूजा कर रहे हैं बोले बाबा ये बताओ आप कहते हो इंद्र की कृपा से बारिश होती है बोले हाँ बोले ये पहाड़ पर्वत क्या इंद्र पूजा करते हैं बोले नहीं बोले वहाँ बारिश होती कि नहीं बताओ ये समुद्र क्या इंद्र पूजा करता है बोले नहीं बोले समुद्र में बारिश होती कि नहीं बाबा बच्चू बोले ये क्या बोल रहा है बोले देखो बाबा हमारा ब्रज का जो राजा है ना ये गिरिराज गोवर्धन ये पहाड़ नहीं बाबा ये ब्रज की सख्यात देवताएं इनकी कृपा से ही हम ब्रजवास कर रहे हैं इसलिए पिताजी कब से इंद्र पूजा कर रहे बोले जब से होश आया बोले आप देखे कभी खाते हुए बोले नहीं बोले बाबा जब ये गिरिराज की पूजा करोगे ना ये स्वयं प्रकट होकर के दर्शन देंगे आप जो कुछ इनसे मांगोगे हैं स्त्री पुत्र परिवार धन दौलत जो कुछ आप मांगोगे गिरिराज से गिरिराज आपकी सारी इच्छाओं को श्री गिरिराज जी पूरी कर देंगे बाबा इन्हीं आंखों से साक्षात रूप में गिरिराज को देखोगे हैं गिरिराज को अपना आंखों से देखोगे प्रभु जी को कहां गया तो ठाकुर को भोग लगा दिया तो यहां पर जो लगे हैं ना तुलसी पिता देखे उसको भेजो उसको आकर भोग लगा दे इसलिए इन्हीं आंखों से देखोगे बाबा बोले बाबा ये जो ब्रज है ना यहाँ की एक धूल में इतनी शक्ति है कितने इंद्र चंद्र को प्रकट कर सकता है इसलिए बाबा पूजा करना तो श्री गिरिराज गोवर्धन की पूजा करो ये आपकी सारी इच्छाओं को इसलिए सारी इच्छाओं को ये आपकी पूरी कर देंगे बोले लाला इन्हीं आंखों से ठाकुर दर्शन मिलेगा बोले हाँ ठाकुर दर्शन मिलेगा बोले ठीक है लाला हम कल इंद्र पूजा नहीं करके इसकी पूजा करेंगे श्री गिरिराज गोवर्धन की कल हम गिरिराज की पूजा करेंगे बोले जाओ ब्रज में ठिंडा पिटवा दो कल इंद्र पूजा नहीं गिरिराज पूजा होगी और गिरिराज साक्षात में दर्शन प्रदान करेंगे भोग लगा नहीं इसे बैठ जाओ फिर से हरे कृष्ण बोले श्री गिरिराज की पूजा होगी जितने ब्रजवासी थे ना जो एक किलो लड्डू बना रहे थे बेसन की बोले गिरिराज के दो किलो लड्डू बनाएंगे जो दो किलो बेसन दिए
हलवा बना रहे थे सुधी की, बोले हम गिरिराज ताई 4 किलो हलवा बनवाएंगे, जो 1 किलो रसगुल्ला बोले हम 2 किलो रसगुल्ला, हम श्री 2 किलो रसगुल्ला। देखो इधर आ रहे हैं, इसलिए हम बनाएंगे। अभी ब्रज में इतने खाना बनाए जिसका नाम पड़ गया अन्नकूट। क्या नाम पड़ गया? अन्नकूट मतलब क्या है? अन्न मतलब होता है अन्न, कूट मतलब होता है पहाड़, रोटी का पहाड़, रसगुल्ला की पहाड़, मालपुआ की पहाड़, कचौड़ी की पहाड़, 4 तरह का तो चावल बनाए। पता नहीं आप लोग इतना चावल लाए हो, एक फीकी चावल, एक मीठी चावल, एक नमकीन, एक मटर पनीर, 4 तरह का चावल लाए और 2 तरह का कढ़ी बनाए, एक राड कढ़ी और एक सुहागिनी कढ़ी। राड कढ़ी किसको कहते हैं? बगैर पकौड़ों के जो कढ़ी है। सुहागिनी कढ़ी किसको कहते हैं? जिसमें पकौड़ा डाल करके कढ़ी बनाते हैं। 2 तरह का चूरमा बनाए। यहाँ पर कोई राजस्थान के है? राजस्थान का कोई है? एक माता है, इसलिए वहां पर दाल बाटी चूरमा बनवाए। 2 तरह का चूरमा, एक रोना और एक हंसना। रोना मतलब क्या? जिसमें घी टपकता है, और हंसना मतलब पतल में रखते जो खिल जाए है? और 5 तरह का तो दाल बनवाए, अरहर दाल, उड़द की दाल, मटर दाल, छोले दाल, मूंग दाल, 5 तरह का तो दाल बनवाए। और इतनी मटर पनीर, शाही पनीर, राजमा चावल, कढ़ी चावल इतने बनाए, इतने ड्राई फ्रूट, जितने फल फूल, पूरा गिरिराज भर गया। ब्रज में कितने गांव हैं? 365 गांव, अभी भी 365 गांव, सही तरोली, बरली, ऊंचा गांव, नीचा गांव, नंदगांव, बरसना, अभी भी ब्रज में आपको 365 गांव मिलेगा। और इतने गांव से अगर प्रसाद लाएंगे फिर कितना होगा? पूरा गिरिराज भर गया। कृष्ण अपना हाथों से पंचामृतों को द्वारा गिरिराज के अभिषेक किए। अभिषेक करके जो लायक ना सब में तुलसी पता दे दिए, तुलसी पता दे करके ठाकुर जी का आह्वान किया, ठाकुर जी आओ और कृपा करके प्रसाद सेवन करो। जब उन्होंने प्रसाद ठाकुर को लगाया, इतने में गिरिराज जी स्वयं विशाल रूप लेकर गिरिराज प्रकट हुए और सबके सब देख रहे थे, आकाश को स्पर्श कर रहा था उनका शरीर। और गिरिराज ने कहा, देखो मैं स्वयं गिरिराज गोवर्धन हूँ। देखो गिरिराज स्वयं कह रहे, मैं स्वयं गिरिराज गोवर्धन हूँ, आज का दिन एक अन्न की दाना जो मेरे सेवा में लगा दी, मैं आशीर्वाद देता हूँ, किसी जीवन में घर में अन्न वस्त्र की कभी कमी नहीं पड़ेगी, घर में माँ लक्ष्मी भरपूर रहेगी। और जो व्यक्ति मेरे को अनादर करेगा, जन्म जन्मांतर में कंगाल बना रहेगा। ये गिरिराज स्वयं ये बात को स्वयं बताए। और गिरिराज गोवर्धन, कृष्ण स्वयं दोनों हाथों से हाथ बढ़ा बढ़ा करके ग्रहण कर रहे थे और मिनट में उन्होंने सब कुछ खा लिया और बोले आनो रे मतलब और लाओ। ब्रजवासी बोले, गिरिराज हम गरीब ब्रजवासी, आप इसी में ही संतुष्ट हो जाओ। भगवान संतुष्ट हो गए, भगवान को पान की पीड़िया की जाए, ठाकुर तालाब के तालाब पानी पी लिए, पानी पी करके बोले चलो चकाचक भोजन करो। लेकिन गिरिराज तो सब खा लिए, कृष्ण का एक सखा था है मधुमंगल था, वो ब्राह्मण थोड़ा मीठा का प्यारा होता है और थोड़ा पेट भी होते हैं, ज्यादा खाते हैं। इतने में मधुमंगल ने कहा, कन्हैया आज अगली बार से ना तेरे गिरिराज पूजा कुछ नहीं होगी। बोले क्यों? बोले ऐसे भूखे ठाकुर तेरे पूरा के पूरा खा लिया, एक अन्न का दाना भी नहीं छोड़ा। जब हम इंद्र पूजा करते थे ना, जो सूखा प्रसाद होता था, कम से कम 15-20 महीना तक तो सूखे प्रसाद वो खाते थे, और तेरे गिरिराज जी सब खा लिए, अगली बार से तो गिरिराज गिरिराज पूजा नहीं होगी। भैया हमारे इंद्र ही अच्छा देवता है। कृष्ण ने कहा, ऐसे मत कहा करो गिरिराज को, सब आंख बंद करो, सबके सब आंख बंद कर लो। जब उन्होंने आंख बंद किया ना, इतने में कृष्ण अपना हाथ वैसे गिरिराज घुमा दिया, जो 1 किलो लड्डू लाए ना हो गया 2 किलो, जो 2 किलो रसगुल्ला हो गया 4 किलो, जो 4 किलो सूजी हो गया 8 किलो, जो जितना लाए थे ना सबके सब डबल डबल हो गया। ब्रजवासी बोले, भैया हम तो थक गए। बोले क्यों? बोले हमें पता ही नहीं था डबल डबल हो गया, नहीं तो और थोड़ा ज्यादा ज्यादा लेकर क्यों ना कर लाते हैं। इसका मतलब क्या है? भगवान को भोग लगने से कभी कम नहीं होता है, प्रसाद कभी अभाव नहीं, प्रसाद बढ़ती रहती है।
इसलिए कृष्ण ने कहा सखाओ चका चक खाना खाओ, भोजन करके चलो, गरीब बूढ़ों को बैठा दो बैलगाड़ी में, सबके सब चलते चलते गिरिराज की परिक्रमा लगाते गिरिराज की हम परिक्रमा लगाएंगे गिरिराज गोवर्धन की। परिक्रमा कौन कर रहे थे? पहले जितने ब्राह्मण संत लोग चल रहे थे उसको पीछे कौन चल रहे थे? जितने गैया बछड़ा चल रहे थे उसको पीछे कौन चल रहे थे? बोले गो। अब सबसे पीछे कौन चल रहे थे? बोले गोपियां। बोले सबसे पीछे कौन चल रहे थे? बोले राधा रानी। जब उन्होंने परिक्रमा करते करते थोड़ी दूर उन्होंने गए, परिक्रमा करते करते जब उन्होंने थोड़ी दूर गए, राधा रानी सबसे पीछे और कृष्ण कहां बीच में। अभी राधा रानी मन मन में सोच रही है अगर श्याम सुंदर मेरे प्राण प्रियतम तभी समझूंगी अगर कृष्ण मेरे को एक बार दर्शन दे दे, एक बार कृष्ण मेरे को दर्शन दे। कृष्ण बीच में, राधा रानी कहां पर? पीछे। अभी कृष्ण सोच रहे हैं अभी राधा रानी को दर्शन दूं कैसे, राधा रानी सबसे पीछे मैं तो बीच में। इतने में कृष्ण ने किया कि जो गैया चराने का लकुटी को उन्होंने सब पकड़ कर फेंके, फेंक करके जब कृष्ण उसको छलांग लगाकर पकड़ने के लिए गए ना, अभी राधा रानी का दो आंख पीछे कृष्ण का दो आंख मिलकर क्या हो गया? एक हो गया। बस राधा रानी तो प्रेम में गदगद हो गई। फिर जब थोड़ी दूर गए फिर राधा रानी सोच रही है, क्या सोच रही है? तभी मैं श्याम सुंदर का अपना प्राण प्रियतम समझूंगी, तभी समझूंगी अगर श्री श्याम सुंदर मेरे को थोड़ा स्पर्श कर ले। अभी कृष्ण सोच रहे हैं भैया राधा कृष्ण तो दो है नहीं, वही एक ही है। अभी राधा जी के मन की भाव कृष्ण समझ गए, अभी राधा रानी का स्पर्श कैसे करूंगा तो पीछे। इतने में कृष्ण ने किया कि कृष्ण ने एक बछड़े को जो मुंह पीछे करके उसको पूंछ को ऐंठ दिए, ऐंठ दिए तो इतने में वो बछड़ा फुदकते हुए पीछे पहुंच गया और कृष्ण उसको बहाना बना करके पीछे पहुंचे और राधा रानी को स्पर्श कर दिए। अरे राधा रानी का हृदय तो प्रेम में गदगद हो गया। बोले श्याम सुंदर मेरी मन की भावना समझते हैं। और थोड़ी दूर गई परिक्रमा, फिर कृष्ण राधा रानी सोच रही है क्या कृष्ण फिर मेरे को दर्शन देंगे? फिर कृष्ण सोच रहे कैसे दर्शन दो? देखो कृष्ण की जो लकुटी है ना वो ऐसे नहीं जिसमें हीरे है, मुक्ता इसमें जड़ा हुआ है। इतने में कृष्ण ने क्या किया, जो लकुटी को उन्होंने ऊपर उठाया, जब ऊपर उठाया ना इतने में वो हीरे मुक्ता से जड़ा हुआ था, कृष्ण की परछाई उसमें पड़ी, कृष्ण की परछाई उसमें पड़ी और राधा रानी पीछे चल रही थी। इतने में राधा रानी ने कृष्ण को परछाई को किसी में देखा, लकुटी में जो हीरे मुक्ता जो जड़ी हुई थी राधा रानी उसमें दर्शन कर ली और राधा रानी प्रेम में गदगद होकर के सत्य सबसे गिरिराज गोवर्धन की परिक्रमा कर रहे थे। अभी ये गिरिराज गोवर्धन है ना जी, माता जी थोड़ी देर बाद में उसको थोड़ा बीच में रख लेना। देखो हमारे बड़े गुरु जी कहते थे जो व्यक्ति गिरिराज गोवर्धन की परिक्रमा करते ही आप उनसे जो मांगो गिरिराज से गिरिराज सब इच्छा पूरी कर देते हैं। भगवान कृष्ण भी उसको पीछे पीछे चलते हैं, इतने कष्ट करके क्यों परिक्रमा कर रहा है, मेरे को क्या मांगेगा, सब कुछ देने वाले गिरिराज गोवर्धन। ठीक है माता जी, ये गिरिराज को ना थोड़ी देर बीच में रख लेना, थोड़ी देर बाद अभी प्रभु जी के भजन गाएंगे सब लोग उसको थोड़ी से चार बार परिक्रमा लगा लेना। ठीक है बाद में चार बार परिक्रमा लगा लेना। देखो अभी गिरिराज के भजन गाएंगे आप लोग, थोड़ी सी गिरिराज को नाच सकते हैं, जो नाच सकते हो नाचना, क्योंकि गिरिराज का भजन में नाचोगे ना बस जिंदगी भर प्रभु की भक्ति में नाचते रहोगे, जिंदगी भर नाचते रहोगे। I'm gonna go.
Hey!
आ जाओ तेरी यार।